चाहिए कि बच्चे का कॉफ नॉर्मल नहीं है और डॉक्टर को दिखाना जरूरी है। अगर बच्चे की खांसी लगातार बढ़ती जा रही है, मोस्ट ऑफ द टाइम वायरल इन्फेक्शन में तीसरे चौथे दिन तक खांसी बढ़ती है, फिर स्टेबल हो जाती है, 7वें-10वें दिन से कम होनी शुरू हो जाती है। अगर आपके बच्चे की खांसी 10वें दिन के बाद भी बढ़ रही है और बाकी सिम्टम चाहे ठीक हो रहे हैं या साथ में सांस की दिक्कत हो रही है या बहुत सारा बलगम बाहर आ रहा है, दिखा दीजिए। लेकिन अगर आपके बच्चे की खांसी शायद 10-15 दिन से भी चल रही है और कल से आज बेटर है, धीरे धीरे बेटर हो रही है, तो कई बार 3-3 हफ्ते तक भी चल सकती है।